फिर पता नहीं कब धनुष झुका। किसी को नहीं पता चला कब धनुष झुक गया कब टूट गया। फिर पता नहीं कब धनुष झुका, आवाज आई एक कोने में। फिर पता नहीं कब धनुष झुका, आवाज आई एक कानों में। पता नहीं कब टूटा, किसी को कुछ मालूम नहीं पड़ा। एकदम से ही भगवान ने उठाया और तोड़ दिया। और आज जो सखियां थी सीता को साथ में लेकर के जयमाला के लिए आगे के लिए बढ़ी, जयमाला डालने के लिए। आज जयमाला को लेकर के आगे बढ़ी हैं। और आज जब सीता जो थी अपनी सखियों के साथ में पहुंची जयमाला लेकर के, इधर जब राम जो थे वो बड़े थे, सीता जो थी वो छोटी थी, तो राम तक नहीं पहुंच पा रही थी जयमाला डालने के लिए। जो लक्ष्मण थे तो कहने लगी सखियां कि नेक झुक जाओ तो जयमाला डल जाए।